हेलो गाइस, मैं आज आपको बताता हूँ कि किसी भी फ़ोन में अगर साउंड की प्रॉब्लम है, ऑडियो वीडियो का साउंड नहीं आ रहा है, तो सबसे पहले आपको करना पड़ेगा कि पहले तो आप उसको हेडफोन लगा के चेक कर लें कि हेडफोन में आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो अगर हेडफोन में नहीं आ रहा तो इसका मतलब है कि आपके फ़ोन का जो चार्जिंग जैक है उसमें प्रॉब्लम है, कचरा है, या फिर आपके फ़ोन के जहाँ पे हम हेडफोन लगाते हैं उस जगह पे कोई दिक्कत है। ये शॉर्ट भी हो सकता है कि शॉर्ट हो कोई फ़ोन में या कोई और दिक्कत हो। तो अदरवाइज़ सबसे पहले तो आप चेक कर लीजिए। आप सेटिंग में जाके सेटिंग में जाने के बाद आप साउंड एंड वाइब्रेशन में जाइए। उसके बाद आप पहले चेक कर लो कि आपका कॉल वॉल्यूम कितना है, मीडिया वॉल्यूम कितना है, या अपना अलार्म वॉल्यूम कितना है, या रिंग वॉल्यूम कितना है। तो जब ये वॉल्यूम आप चेक कर लोगे तो उसके बाद अगर आपका वॉल्यूम ठीक है, यहाँ पे 50 से ऊपर है सब, तो इसका मतलब है कि आपके माइक में ही प्रॉब्लम हो सकती है या आपके जैक में। कई बार ऐसा होता है कि फ़ोन चार्जिंग पे लगाया और ऑडियो वीडियो की साउंड नहीं आ रही है। तो इसको ठीक करने का आसान तरीका है, जैक को साफ़ कर लो, एक ब्रश ले लो और आराम से उसको ब्रश से साफ़ करो। उसके बाद माइक को भी जहाँ से अपना हेडफोन लगाते हैं वहाँ पे भी थोड़ा कुछ काट ये ले लो, कुछ कोई भी पिन ले लो कुछ, या कोई लकड़ी का छोटा सा पीस ले लो, साफ हो जो, उससे थोड़ा साफ़ कर लो तो ये आपका फ़ोन साउंड वापस आ सकती है। थैंक यू।